बदलते मौसम की वजह से क्या आपको भी बलगम वाली खांसी और जुकाम हो गया है? तो आपको बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये इम्यूनिटी बढ़ाने वाला काढ़ा हम जैसे बनाते हैं वैसे अगर आप बना के पीते हैं तो आपकी सर्दी और खांसी छूमंतर हो जाएगी। बदलते ही अब हम देखेंगे काढ़ा बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। हमें चाहिए कुछ तुलसी के पत्ते 8-10, कद्दूकस किया हुआ अदरक, एक टीस्पून हल्दी, 7-8 लौंग, 7-8 काली मिर्च, एक इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और गुड़। एक पैन लेंगे, उसमें हम 1 गिलास पानी डालेंगे। पानी आपके अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक लो फ्लेम पर पानी को उबालेंगे, उसमें हम ऐड करेंगे काली मिर्च। काली मिर्च की तासीर गर्म होती है, हमारे शरीर में जुकाम को काली मिर्च बढ़ने नहीं देती। मैंने काली मिर्च को थोड़ा क्रश करके ले लिया है। हल्दी एंटीसेप्टिक होती है, जो हमारे गले में खराश होती है उसके लिए हल्दी बहुत ही उपयोगी है। जुकाम या खांसी में अदरक खाने से वायरल इन्फेक्शन नहीं होता, इसीलिए हम काढ़े में अदरक का यूज़ करेंगे। दालचीनी सूखी खांसी में आराम देती है। हम सब जानते हैं तुलसी इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करती है। गुड़ जो है जुकाम में जो हमारी आवाज़ खराब हो जाती है उसे बेहतर करने में हमारी हेल्प करता है। इलायची हम सिर्फ खुशबू के लिए यूज़ करेंगे। इसमें ऐड करेंगे लौंग, जो पूरे बलगम को मुंह से निकालकर हमारे नोस्ट्रल को साफ करने में हमारी मदद करता है। इस काढ़े को हमें उबाल कर आधा कर लेना है। हमारा इम्यूनिटी बढ़ाने वाला काढ़ा तैयार हो गया है। इसे छानकर हम चाय जैसे पीते हैं वैसे इस काढ़े को आप सिप सिप करके पिए। ये काढ़ा बहुत ही गुणकारी है। एक ही बार के उपयोग से आपकी बलगम वाली खांसी जुकाम जैसे गायब हो जाएगा। आपको काढ़े की दोबारा ज़रूरत भी नहीं होगी। आप इसे बना के पिए। मुझे आपके अभिप्राय कमेंट में ज़रूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही। आज की हमारी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।